तुम इस अपने मन के वीडियो को गुलाम हो। पूरा जरूर देखिए भाई। जो आप मन सब का लोग गुलाम है वो इस देखिए दुनिया यहाँ में नौकर पर है। ये भाई जो मन का कितनी सारी मालिक है गौ वो माता इस को दुनिया में पाल राजा है। रखे हैं, और देख जब सकते उन्होंने हैं मुझे आप लोग। बताया और उसको चारा कि दे रहे तुम्हारी हैं भाई। किस्मत खराब नहीं है, तुमसे भगवान नाराज नहीं सच में है, भाई तुम्हारे बहुत सितारे मेहनत कर खराब रहे नहीं हैं है, भाई। तुम्हारा गौ दिमाग माता को खराब चारा है। खिला रहे हैं। अच्छा आप सब लोग कैसे मेरे महाराज? भाई के लिए इस वीडियो बोले को अच्छा एक कितने घंटे लाइक पढ़ते हो? करके मैंने कहा महाराज और कमेंट में पढ़ना तो चाहते हैं 10 घंटा, लेकिन 1 घंटा भी नहीं पढ़ पा रहे। क्या देखो देखो सब्सक्राइब कर देखो, लीजिए। लिखो इसको कागज में, इन लिखवाया भाई की मेहनत के लिए सोचो कौन करवा रहा है ये? तुम्हारा मन।